हेलो गाइस, मेरे चैनल में आप लोगों को फिर से स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि प्ले स्टोर में एक ऐसा ऐप है जो आप डाउनलोड करके अपने मोबाइल रिंगटोन में सेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखा ZEEDGE, ये रहा हुआ zedge रिंगटोन्स एंड वॉलपेपर्स। तो मैंने तो पहले से ये डाउनलोड कर चुका हूँ और इसे खुलते हैं। तो आपको यहाँ पर पहला पेज में जैसे दिखाएगा, तो आप यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। उसके बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू और फिर कंटिन्यू और यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है। एक्सेप्ट करता हूँ। तो यहाँ पर पहले जो ऑप्शन है वॉलपेपर्स, लाइव वॉलपेपर्स, रिंगटोन, तो हमें चाहिए रिंगटोन। तो रिंगटोन पर क्लिक करता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन हैं और आप यहाँ पर रिंगटोन भी सर्च भी कर सकते हैं। तो गाने का रिंगटोन भी आप मिल जाएगा यहाँ से। ये जो मैग्नीफाइंग ग्लास है, यहाँ पर क्लिक करना है। तो मैंने लिखा शेप ऑफ यू रिंगटोन। तो मैंने रिंगटोन पर क्लिक किया। मैंने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर स्वाइप करने को बोल रहा है। मैं स्वाइप करूँ, फिर यहाँ पर क्लिक करूँ। ये रहा शेप ऑफ यू का रिंगटोन। यहाँ पर बहुत ही है। हमने लिखा एक और गाने का रिंगटोन लिखा मैंने। एक नज़र किया तो लेट मी लव यू पे क्लिक किया मैंने। तो ये तो हो गया। मैं एक और गाने का रिंगटोन लिख रहा हूँ। तो ठीक है, मैं यहाँ ब्लू आइज लिखता हूँ, ये गाने सिंह का। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर क्लिक कर ये नहीं वॉइस हनी सिंह। रहा तो ये आप कैसे सेव करें वही दिखाने वाला हूँ।
तो पहले तो यहाँ पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है। कितने हज़ार रुपये, हाँ। तो इसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है, ये जो सफ़ेद रंग का जो गोल है यहाँ पर क्लिक करना है। तो उसके बाद यहाँ पर पहला है कि सेट अलार्म साउंड, उसके बाद सेट नोटिफिकेशन, सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन और लास्ट वाला है सेट रिंगटोन। तो हमें चाहिए सेट रिंगटोन, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ से आप सेटिंग पे जा सकते हैं। तो ये रिंगटोन मेरे मोबाइल रिंगटोन में सेव हो गया। तो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना, और नीचे जो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना। तब तक के लिए बाय।